सब्सक्राइब करें कंस्ट्रक्शन हिंदी को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो आसानी से मिल सके। ये भी ऐसे ही करके लेके आया है। हाइट में मतलब ये 15-16 होना चाहिए हाइट में। और सब जगह ऐसे होता है ना, मशीन ऐसे लाती है उसको रखती है। आपके यहाँ स्पेशल अलग देख रहे हो, ऊपर से फिर करके फिर हमारा उसको गाड़ी है। गिरा के, मतलब ये ऐसा वाला। नहीं वो 14 चक्का हाँ वो हमारा गाड़ी है ना। आपको ज्यादा माल करता है ना, वो उसमें कम ही आएगा। वो बंडल सब हाँ, वो बंडल वाला जो रहता है, पैकेज रहता है ना, पैकिंग वाला। पैकिंग वाला वो कम आएगा, इसलिए आपको यहाँ लूज ही आने से ज्यादा आएगा। हाँ, हाँ। इसलिए वो गाड़ी नहीं बेच रहा है। वो भी आप लोग के पास? हाँ अच्छा। वारिस का ला रखा ना बड़ा वाला। हाँ हाँ, उसमें तो दिया, उसमें दिया रहता है ना अपना उतारने वाला भी अलग से। हाँ